अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद कदीर अरफानी ऑटो लाहौर से। ये गाड़ी मेरे पास है, होंडा सिटी 2009 मॉडल GM इसको बोलते हैं। इस गाड़ी की मैं ट्यूनिंग करने लगा हूँ। ये गाड़ी थोड़ी सी ऊपर जाके मिसिंग करती है। इसकी थ्रॉटल बॉडी, टैबट शैबट सारा कुछ करते हैं, प्लग भी चेक करते हैं इस गाड़ी के। ये सारा सिस्टम ये खोल दिया मैंने। ये काफ़ी गंदी, देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा गंदी है। इसको अभी सफाई करेंगे। बाद दोस्त मुझे फ़ोन करके पूछते हैं कि जब ये खोलते हैं इसमें इतना गैप होता है, ये जेनवन इतना गैप होता है, इसको नहीं छेड़ना आपने, ज़्यादा इसको मूवमेंट नहीं देनी, साफ़ करके लगा देना इंशाल्लाह। ये गाड़ी की ये मैंने इसकी ना अभी इस गाड़ी की ये डिस्कें भी चेंज की है मैंने, अभी नहीं डाली है मैंने, ठीक है। इसकी ब्रेक सर्विस करनी, कह रहे ब्रेक सही नहीं लग रही थी, वो भी मैं कर दी है, डिस्कें निकाल दी हैं। हाँ खोलना, ये भी खोलना। ये सारा सिस्टम इंशाल्लाह करते हैं, अल्लाह ताला की मेहरबानी से, उसके फजल से ये गाड़ी करते हैं। ये भाई बैठे हुए हैं, ये गाड़ी मेरे पास रेवंड से आई है। इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला की मेहरबानी से, उसके फजल से इस गाड़ी का रिज़ल्ट निकालेंगे, बेहतरीन करके देंगे। ब्रेक और इसकी ट्यूनिंग श्यूनिंग चेक करेंगे। अगर इंजन ऑयल चेंज करना हुआ है तो इंजन ऑयल भी जेन्युइन डाल के देंगे इनको इंशाल्लाह, वो भी देखते हैं। बोलो यार, ये स्टिक बाय निकाल लो, इधर रखो ट्राली में। गाड़ियों के टैबड़ भी आप चेक करें, टैबड़ की गेज बताई हुई है, तरीकाकार भी मैंने बताया हुआ है कि टैबड़ कैसे करने हैं आपने, ठीक है। तो ये इंशाल्लाह अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा। इस गाड़ी का रिज़ल्ट। प्लग भी देखते हैं, इसको जेन्युइन अपने लगे हुए हैं या बाज़ दोस्त प्लग चेंज कर देते हैं, फिर देखते हैं क्या सूरत हाल। अभी सारा सामान बाहर आता है तो करते हैं। ये जो ब्रेक का मसला था ये भी किया है। ये सारे छोटे छोटे जितने फॉल्ट हैं ना वो सारे निकालेंगे इंशाल्लाह ताला। ये अभी खोलने के बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या सूरत हाल है। अभी ये टैबलेट भी खोलते हैं, प्लग भी चेक करते हैं। ये देखें इसके ना, ये टैबलेट कितने लूज है, नीचे आगे कर यार। ये देखो टैबलेट बिल्कुल गेज के मुताबिक होने चाहिए। अगर लूज़ होंगे ना टैबलेट आपके, तो टैबलेट पूरा जितना खुलना चाहिए खुलेगा नहीं। ये देखो पूरा पूरा आदर होगी, ठीक है। तो पूरे टैबलेट करने हैं। गेज जर्मनी की इस्तेमाल करनी है आपने। इस गाड़ी के प्लग भी गलत लगे हुए हैं, अभी वो देखो चेंज करते हैं कि नहीं करते, कह रहे हैं बाद में करा लूँगा। बाकी उनकी मर्ज़ी है, जब मर्ज़ी करानी चाहिए। गर्म गाड़ी के टैबलेट करने हैं आपने। ले गया। ये दोनों वाल बैठ के ऊपर उठे हैं, ये वाले दोनों, थोड़ा इधर आ गए। ये दोनों वाल बैठ के ऊपर उठे हैं। ये वाले वाल ने इशारा किया इनटेक के, तो मैंने 1 नंबर टैबलेट किया, ठीक है। अभी 3 नंबर की पोजीशन बनेगी, 3 नंबर की, ठीक है। आपने 6-6, 7-7 टैबलेट नहीं करने, 4-4 एक पिस्टन के मुताबिक फायरिंग गार्ड 1, 3, 4, 2 ऐसे जैसे वो फायरिंग गार्ड उस हिसाब से करने हैं। दोनों वाल एग्जास्ट के बैठ के ऊपर आ रहे हैं, ये इनटेक का इशारा करेगा। ये देखो
ये वाले टैबलेट ही सारे देखें लूज हैं, ये वाले टैबलेट ही सारे लूज हैं, ठीक है। ये बात आप याद रखना, अगर आपका टैबल लूज है ना तो आपका वाल पूरा खुलेगा नहीं, आपकी गाड़ी की परफॉर्मेंस सही नहीं होगी। और दूसरे नंबर पे आपकी गाड़ी फ्यूल की एवरेज कभी बेहतरी नहीं देगी और साउंड और पिकअप भी कम हो जाएगा। आपका साउंड ज़्यादा हो जाएगा टैबल लूज और पिकअप कम हो जाएगा, फ्यूल की एवरेज का रिजल्ट नहीं निकलेगा। ये मैंने परसों वीडियो डाली है सिटी की माशाल्लाह ऑटोमेटिक 2005 मॉडल, उसका कमाल रिजल्ट है। ये जो प्लग है ना, ये इसको नहीं लग के आते, ये इसके अपने प्लग नहीं, इसको अपने प्लग नहीं, ये वाले रेडीमेड नंबर नहीं, ये जी पावर है। जो बंदा ये प्लग लगा रहा है वो गाड़ी के साथ ज़्यादती कर रहा है, उसको कुछ नहीं पता इस चीज़ का, इसको प्लग कौन सा लगता है। नई टेक्नोलॉजी के मुताबिक प्लग जो आ रहे हैं वो जल्दी चेंज नहीं होते, वो कम से कम 80,000 किलोमीटर चलते हैं। प्लग आम बंदे से चेंज भी ना कराएं, अगर आपको समझ नहीं तो प्लग चेंज ना करें अपनी गाड़ी, नई गाड़ी के, ख़ास तौर पर नई गाड़ी के प्लग जल्दी चेंज ना करें। ये सारे प्लग इन्होंने जी पावर लगाए हैं। ये प्लग इसके नहीं है, अभी देखते हैं वो बदली करेंगे तो ठीक है, वरना मैं यही लगाऊंगा नया प्लग। को ये जनरल प्लग बहुत महंगे हैं, इसका रेट ज़्यादा है काफ़ी, ये फिर यही लगाएंगे। टैपड़ काफ़ी लूज़ थे, टैपड़ मैंने कर दिए हैं, अब इसकी थ्रॉटल बॉडी भी करनी है, वो करने के बाद फिर इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट करते हैं। अल्लाह ताला की मेहरबानी से, उसके फजल से, आप दोस्तों की दुआओं से। जो दोस्त मेरी वीडियो देखते हैं मेरा यूट्यूब चैनल सर्च किया करें और दुआओं में याद रखा करें। अभी मैं गाड़ी थोड़ी देर तक स्टार्ट करके आपको चेक करवाता हूँ, ठीक है। माशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट है, शुक्र अल्लाह ताला की ज़ात का, कमाल है। साउंड बिल्कुल ठीक, पहले थोड़ा टैबलों का साउंड भी था, वो भी कंट्रोल है, बिल्कुल इंजन स्टिल है अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने ट्यूनिंग की है, सारा कुछ किया है। अभी मैं आपको गाड़ी के आरपीएम भी चेक करवाता हूँ। ये गाड़ी के अंदर आप इस गाड़ी की गेज देखें ज़रा, माशाल्लाह क्या बात है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही है, ज़बरदस्त बेहतरीन रिज़ल्ट। अल्लाह ताला का शुक्र है। दुआओं में याद रख रहा सब दोस्तों को, अल्लाह ताला खुश और सलामत रखे, इस मुल्क को कायम और दायम रखे। दुआओं के साथ जो दोस्त मेरा यूट्यूब चैनल देखते हैं या फेसबुक पे जो दोस्त मेरे देखते हैं इंडिया में या श्रीलंका में या बाहर किसी जगह में, दुबई में, यूरोप में या सऊदीया में, वो मेरा यूट्यूब चैनल सर्च किया करें। इंशाल्लाह आगे इंशाल्लाह थोड़ी देर तक मैं बहुत ज़्यादा मालूमाती वीडियो बनाऊँगा इंशाल्लाह, जो आपको इंशाल्लाह मैं दिखाऊँगा बना के इंशाल्लाह। ओके, दुआ में याद रखना। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।